हमने बाहर जाने के लिए दोस्तों बहुत रोकते हैं, लेकिन जब बात नहीं मानते हमारी। अब इनकी तबीयत ख़राब हो गई है, इन्हें बार बार खांसी हो रही है। ये कहीं यहाँ पे गमले के पास उल्टी कर रहे हैं, जो गमला रखा है यहाँ पे उल्टी कर रहे हैं, कहीं जहाँ कर रहे हैं उल्टी। तो अब मैंने पूरी जगह छोड़ दी है जी। देखो यही लेटे हैं फ्रिज के सामने, यही लेटे हुए हैं। हम जगह इन्हें पूरा छोड़ दिया। देखो ये लगा कूलर, ये सामने लगा कूलर, और बिल्कुल कूलर के सामने ये लेटे हुए हैं, और हम इधर साइड में दीवार की गेट की तरफ